नाशिक ट्रान्सपोर्ट असोसिएशन तर्फे चालक दिन सोहळ्याचे आयोजन नाशिक ट्रान्सपोर्ट असोसिएशन हे भारतातील मुख्य ट्रान्सपोर्ट असोसिएशन असून देशाच्या ट्रान्सपोर्टेशन क्षेत्रात नाशिक ट्रान्सपोर्ट असोसिएशनची एक महत्वाची भूमिका असून आणि देशाच्या अर्थव्यवस्थेचा ट्रान्सपोर्टेशनमधील चालक हा मुख्य घटक असून त्यांच्या सन्मानार्थ नाशिक ट्रान्सपोर्ट असोसिएशनतर्फे सतरा सप्टेंबरला राधाकृष्ण बँकवेट हॉल जत्रा बस स्टॉप शेजारी आयोजित करण्यात येणार असून या विषयाची पत्रकार परिषद नुकतीच नाशिकच्या शासकीय विश्रामगृह येथे संपन्न झाली या चालक दिवसाच्या सोहळ्या दिना सर्व क्षेत्रातील ड्रायव्हर बंधू सत्कार करण्यात येणार असून या ये ठिकाणी मोफत सर्व रोग निदान आरोग्य तपासणी शिबिर देखील ठेवण्यात आले आहे विशेष म्हणजे महिला ड्रायव्हर यांचा विशेष सत्कार करण्यात येणार असून आणि येणाऱ्या प्रत्येक चालक बंधू भगिनींना बक्षिसांचं वाटप देखील करण्यात येणार आहे जास्तीत जास्त चालक चालक दिवस सोहळ्याचा लाभ घेऊन थी। आपल्यातील आत्मविश्वास वाढवा असे आवाहन नाशिक ट्रान्सपोर्ट असोसिएशनच्या वतीनं करण्यात आले या प्रसंगी अध्यक्ष विनोद शर्मा रिटेक कार्यक्रमाध्यक्ष रिटे। अमोल शेळके सचिव अनिल कौशिक संजय महाराणा चेअरमन इव्हेंट मॅनेजमेंट कमिटी राजेश पवार मीडिया प्रेस समिति जावेद शाबीर शेख यहाँसह नाशिक ट्रांसपोर्ट असोसिएशन से सर्व पदाधिकारी सदस्य मोटा संख्यन उपस्थित होते राष्ट्रीय अध्यक्ष ऑल इंडिया मोटर ट्रांसपोर्ट कांग्रेस आज नाशिक ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन के इस डे के समारोह टीम ने आज शपथ समारोह दिया उसमें शामिल होने का मौका मिला और आप लोगों से रूबरू हो रहे हैं और आपके चैनल के माध्यम से सरकार को एक बार पुनः अपील करते हैं कि हमारी चार जो मुख्य डिमांड्स जिनको हमने नेशनल एजेंडा में टॉप प्रायोरिटी पे लिया इस वर्ष उसमें सर्वप्रथम जो बॉर्डर करने की हमारी बात चल रही है उसमें सरकार केंद्र सरकार और राज्य सरकारों में निवेदन है हमारा कि बॉर्डर एबोलिश किए जाए अब इनकी आवश्यकता नहीं है जब पुरानी तकनीक थी जब हमारे पास कंप्यूटर नहीं थे हाथों में मशीन चेक करने वाले यंत्र नहीं थे परिवहन जैसी एनआईसी की व्यवस्था नहीं थी तब इन सबकी जरूरत थी आज आर टी ओ या इंस्पेक्टर या कोई भी व्यवस्था सड़क पे खड़े होकर अपने यंत्र में सारी चीजें देख सकती है गाड़ी का नंबर डाल के, गाड़ी का उसको अन्यथा एक भ्रष्टाचार का रूप देने की घर को बंद किया जाए दूसरा हम इनके एक राष्ट्रीय अभियान चल रहा है ई चलान बड़ा दुर्भाग्य हमारे देश का कि हमारी गाड़ियां होती है आसाम में चलान आ जाता है चंडीगढ़ से गाड़ी है कलकत्ता में चला आता है बॉम्बे से मोबाइल से फोटो डाल के चलान को सक्रिय किया जा रहा है वो चलान व्यवस्था को बंद किया जाए उस सिस्टम का टोटल मिस हो रहा है और उससे हमारे पेपर ब्लॉक कर दिए जाते हैं गाड़ी जहां होती है तहा खड़ी हो जाती है पेपर ब्लॉक होने के बाद गाड़ी सड़क पर रोड बढ़ नहीं रहती और उसमें इंश्योरेंस क्लेम भी नहीं मिलता तो हम गाड़ी चलाने के लिए ऑपरेटर समर्थ नहीं रह जाता

कि सभी सेगमेंट्स का बराबर ध्यान रखें सरकार जो भी निर्णय ले जो भी पॉलिसी लाए वो बैलेंस तरीके से लाए उसमें किसी एक व्यवस्था को कहीं पर फेवर नहीं मिलनी चाहिए चौथा हमने अपने ड्राइवर भाइयों के लिए हमेशा आवाज उठाई है उनको एक मान सम्मान उनका समाज में स्थान उनके परिवार की सुरक्षा उनके परिवार का बीमा सुरक्षा प्रधानमंत्री योजना आवास योजना के अंदर अंतर्गत उनकी मेंबरशिप और बिलो इकोनॉमी तबके में उनका जोड़ना और उसको प्रोत्साहन देना ताकि ड्राइवरों के बाद हमारी बहुत दुर्दशा हो रही है कि ड्राइवर प्रोड्यूस नहीं हो रहे जितने भी ड्राइवर ट्रेनिंग स्कूल खुले हैं पूरे देश में हमारे वो ड्राइवर का लाइसेंस बनने के बाद तो ट्रेनिंग देते हैं लेकिन ड्राइवर प्रोड्यूस कहाँ हो रहे अब गाड़ियां रजिस्टर कर रहे हैं सड़कों में ट्रैफिक बढ़ रहा है लेकिन उसके लिए ड्राइवर कहाँ से आएगा माफ करना पूरे देश में किसी भी राज्य सरकार ने आज तक किसी आईटीआई में ये कोर्स नहीं डाला किसी स्कूल में ये ट्रेनिंग स्कूल नहीं बनाया जहां पर ड्राइवर उत्पन्न किए जाए प्रोड्यूस किए जा सके आज हमारे देश की एक बहुत प्रमुख मांग है कि जितनी गाड़ियां आप रजिस्टर कर रहे हो उसके मुताबिक उसके ड्राइवर भी प्रोड्यूस करो तो इन चारों मुख्य मुद्दों को लेकर हमने राष्ट्रीय एजेंडा बनाया है पहले तीन महीने में हम इनको लेकर चले हैं और मीडिया को हमने हमेशा अपनी आवाज माना है आपके चैनल से आपके समाचार पत्र के चैनल से हमारी आवाज अगर वहां तक पहुंचती है लोगों के दिल से और शुक्र नमस्कार, मी अमोल छड़के पंतप्रधान नरेंद्रजी मोदी यांचा आज वाढदिवस असतो त्या निमित्ताने आम्ही तेरा वर्षापूर्वी आमच्या आशुषांनी ही संकल्पना केली होती का सतरा सप्टेंबर चालक दिवस हा साजण्या कर, साजरा करण्यात यावा चालक हा देशाचा अर्थव्यवस्थेचा महत्वाचा कणा आहे आणि त्या अर्थव्यवस्थेला चा चालना देण्यासाठी चालक हा कायम नित्यनेमाने त्याची जबाबदारी पार पाडत असतो सारख्या शहरात औद्योगिक शहरातील चालक उद्योज उद्योजकांना चांगली त्याची योगाच त्याच हे असत त्यामुळे आज चालक हा आम्हाला दरवर्षी चांगला प्रतिसाद देतो चालक दिवसाला आणि आमचे ट्रान्सपोर्ट असोसिएशनचे पदाधिकारी पदा असतात हा चालक दिन साजरा करण्यामागचा हेतू असा असतो की त्यांना सक्षमपणे समाजात चांगला आ, मान सन्मान मिळावा यासाठी आमचे असोसिएशन प्रयत्न करत असते याच्याही पुढे आम्ही याच्यापेक्षा चांगला त्यांचा मान सन्मान समाजात चांगला नावो हो। अशी यासाठी आम्ही पूछा चालक दिनासाठी शुभेच्छा देशों थामो तो जय जय महाराष्ट्र